बारिश से जुड़े कुछ ऐसे अमेजिंग फैक्ट जो आप पहली बार सुनोगे। नंबर 1, बारिश से पहले चींटियां अपने बिल को बंद कर लेती हैं क्योंकि ये बारिश का संकेत देती हैं। नंबर 2, आपने नोटिस किया होगा जब बारिश आती है तो हमें सांप ज्यादा देखने को मिलते हैं। वो दरअसल जब बारिश की बूंदें जमीन पर गिरती हैं तो जमीन वाइब्रेट करने लगती है, इसीलिए सांप अपने घर से बाहर निकलते हैं। इसीलिए सावधान रहना, क्योंकि अगर गलती से सांप ने आपको काट लिया तो आप अपने घर से नहीं निकल पाओगे। नंबर 3, पक्षी जब उड़ना बंद कर देते हैं और चुपचाप बैठ जाते हैं तो समझ लो बारिश आने वाली है। नंबर 4, कुछ कीड़े सिर्फ बारिश में पैदा होते हैं जैसे कैटरीन और स्पेशली मच्छर। नंबर 5, एक रिसर्च के मुताबिक हल्की बारिश में लोग ज्यादा धीरे और शांत रहते हैं और तेज बारिश होते ही हमें या फिर नींद आने लगती है या हमें चाय पकौड़े खाने का मन करने लगता है। अगर आपका मन भी ऐसे ही करता है तो कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो पर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।